सारे लोग इकट्ठे हुए हुए, जरूर वहाँ पर कोई बड़ा जानवर है। देखती हूँ। चिड़ियाघर इतना बड़ा है कि थक जाओगे आप। और जानवर नज़र भी नहीं आ रहे कहीं पर भी। ये देखो, कोई दिख ही नहीं रहा। पता नहीं कहाँ चले गए सारे जानवर। सबको पता चल गया मैं आई हूँ, बताना नहीं चाहिए था इनको। एक जानवर दिखा है।